अरे बाप रे, कितनी तेज आंधी चल रही है। साला कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। अरे वीरू जल्दी आ, लुगाई की तरह क्यों चल रहा है? अरे ये क्या हो गया? हे भगवान, जल्दी से बिजली वाले को कॉल करता हूँ सर। जल्दी बिजली का कनेक्शन काट दीजिए, फील्ड में खंभा गिर गया है, जल्दी कीजिए। अरे जय, तुझे क्या आंखें खोलना यार, तुझे कुछ नहीं होने दूंगा। इसलिए कभी भी आप खड़े हो और खंबा गिर जाए तो उसी समय एक पैर ऊपर करके लंगड़ी लंगड़ी करके आना चाहिए। जल्दी से सब्सक्राइब बटन को दबाओ।